مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوی مدینہ المنورہ سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔ خطبہ جمعہ مسجد حرام بتاریخ 23 صفر 1445 ہجری مطابق 8 ستمبر 2023 عیسوی، خطیب معالی شیخ صالح بن عبداللہ بن حمید حفظہ اللہ، موضوع دین کے حقائق اور الہیات کی گمراہیاں، ترجمہ ثناء اللہ صادق قیمی۔ ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے، وہ شریکوں اور ہمسروں سے پاک ہے، بیوی اور بچوں سے بالا ہے، اس کی ذات پاک ہے اور اسی کے لیے حمد ہے۔ اس نے بندوں کو پیدا کیا، ان کی طرف رسولوں کو بھیجا، ایمان اور درست عقیدہ کی وضاحت کے لیے ان پر کتابیں اتاریں، انہیں کفر کے راستوں اور الہاد کی راہوں سے ڈرایا۔ میں اس پاک ذات کی حمد بیان کرتا ہوں اور اس کی بے پایا مہربانی، امداد اور خوش بخت بخشی پر اس کا شکر بجا لاتا ہوں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں۔ ایک ایسی گواہی جس سے قیامت کے دن میں نجات کی امید رکھتا ہوں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور نبی محمد اللہ کے بندہ اور اس کے رسول حق و درستی کی راہ کی طرف نمائی کرنے والے ہیں۔ اللہ کا درود و سلام نازل ہو آپ پر، آپ کی مکرم آل پر، صاحبان مجد اصحاب پر، تابعین پر، اور جو درست طریقے سے ان کی پیروی کریں ان پر، اور بہت زیادہ مزید بے شمار سلامتی ہو۔ اما بعد، اللہ کے بندو، اللہ کا تقوی اختیار کرو اور جان لو کہ یہ دنیا بہت زیادہ دھوکا اور فریب دینے والی ہے۔ نفس برائی کا بہت زیادہ حکم دینے والا ہے، شیطان برائی اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے، خسارے کی طرف بلاتا ہے۔ اس دنیا میں ابن آدم کی آرزو دراز ہے، اس میں اس کی عمر تھوڑی ہے، جس کی موت آ جائے اس کا عمل منقطع ہو جاتا ہے اور اس کے اہل خانہ اسے اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں، اس کے حیلے بہانے ختم ہو جاتے ہیں، اعمال بدلا ہیں۔ انجام سے ڈرو، زمانہ چند لمحے ہیں، تم ہوشیار رہو۔ جس کا آج اس کے گزرے ہوئے کل سے بہتر نہ ہو وہ دھوکا میں ہے، اور جو فائدہ میں نہ ہو وہ نقصان میں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے، آپ کہہ دیجئے کہ دنیا کی سود مندی تو بہت ہی کم ہے اور پرہیزگاروں کے لیے تو آخرت ہی بہتر ہے، اور تم پر ذرہ برابر بھی ستم روا نہ رکھا جائے گا۔ مسلمانوں، انسان کو اللہ کی بنائی ہوئی فطرت اور جسم و روح سے بنی ہوئی خلقت کی وجہ سے نہ کوئی علم مطمئن کر سکتا ہے اور نہ اس کے لیے کوئی آسائش کافی ہو سکتی ہے، بلکہ اس کے اندر بے چینی و بے قراری اور خوف رہتا ہے، اور اس کے اندر بے چینی کے بعد سکون، بے قراری کے بعد قرار، اور خوف کے بعد امن کی ضرورت پائی جاتی ہے۔ تمام مخلوقات میں انسان ہی واحد ایسی مخلوق ہے جسے ایسے سہارے کی ضرورت ہے جس پر وہ اعتماد کر سکے۔ جب اس پر کوئی پریشانی آئے یا کوئی بڑی مصیبت نازل ہو، جب کسی ناپسندیدہ چیز سے اس کا سامنا ہو، جب کوئی امید بر نہ آئے اور جس کا ڈر ہو وہی واقع ہو جائے۔ اکیلا صرف انسان ہی آغاز و انجام پر غور و فکر کرتا ہے، کائنات پر غور کرتا ہے، واقعات کی توجیہ کرتا ہے۔ اکیلا صرف انسان ہی ان افکار و ادراکات اور اسباب و مسببات کے مطابق موقف اختیار کرتا ہے۔ انسان کے تمام اجناس میں یہی مشترک دینی فطرت ہے، چاہے وہ جتنے تعلیم یافتہ ہوں یا جتنے ان پڑھ ہوں۔ اللہ کے بندو، دین کا جوہر نفسوں میں قائم ہے، کیونکہ وہ بشری فطرت کے جوہر سے منسلک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ روئے زمین کی قوموں میں کوئی قوم بغیر دین کے نہیں پائی گئی، بلکہ انسان کو غذا اور دوا سے بڑھ کر دین کی ضرورت ہے۔ یہ ایک ایسی ضرورت ہے جو زندگی کے جوہر سے جڑی ہوئی اور راز حیات سے منسلک ہے۔ کیا عقل مند انسان کی نظر میں یہ بات ہے کہ یہ زندگی صرف یہ ہے کہ ماں کے رحم سے پیدا ہوتے ہیں، زندگی نگلتی ہے اور مٹی ہی انجام ہے؟ ایک ملحد فلسفی کہتا ہے، تمام زمانوں اور شہروں میں عبادت گاہیں، کلیسیں اور مسجدیں اپنی عمارت، عظمت اور رونق کے ساتھ اشارہ کرتی ہیں کہ انسان کو دین کی ضرورت، مضبوط راسخ ضرورت ہے۔ ایک دوسرا ملحد کہتا ہے، تاریخ میں بہت سے شہر بغیر قلعے
के पाए गए हैं, बहुत से शहर बगैर महल के पाए गए हैं, बहुत से शहर बगैर स्कूलों के पाए गए हैं, लेकिन ऐसे शहर नहीं पाए गए जहां इबादत गाहें न पाई गई हों। मुसलमानों, हर इंसान के दिल में दीन एक रासिख फितरत है, जिसे अपने सबूत के लिए किसी बड़े बहतो मुबाहसा या लंबी गुफ्तो शनूद की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो बदीही चीजों में से है। इंसान इबादत अकीदा और ईमान पर पैदा किया गया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हर नौ मौलूद फितरत पर पैदा होता है, यहाँ तक के मुल्हिद यानी बेदीन भी यकीन और सुकून तलाश करता है, ऊंचे मकासिद तलाश करता है, और ये सब सिवाय सही अकीदा, हक दीन और सच्चे ईमान के कहीं और नहीं मिल सकता। अल्लाह के फजल और एहसान से दीन हक वही है जो कमजोरी के वक्त कुव्वत, नाउमीदी के वक्त उम्मीद, डर के वक्त आस, बेचैनी के वक्त सुकून, और तंगियों परेशानी और मुसीबत के वक्त सब्र अता करे। जिंदगी का कोई मजा नहीं होगा और न उसमें बुलंद मकासिद होंगे जबकि दिल में रूहानी खला पाया जाएगा। दुरुस्त दीन, अकदारो अखलाक, बुलंद रिवायात और मुतमईन जिंदगी का सरचश्मा है। मुसलमानों, खालिक के सिलसिले में बाज अकलों का हैरत में पड़ना किसी दलील या इल्म की वजह से नहीं है, बल्कि ये हैरत, जैसा कि अहले तहकीक को नजर कहते हैं, एक आरजा और नफसियाती वसवसा है, कोई इल्मी वो फिक्री जाहिरा नहीं। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, और अगर तुम उनको सीधे रास्ते की तरफ बुलाओ तो सुन ना सकें, और तुम उन्हें देखते हो कि बज़ाहिर आंखें खोले तुम्हारी तरफ देख रहे हैं मगर फिलवाके कुछ नहीं देखते। पता चला कि इन अकलों के यहाँ हैरत नफसियाती आफत है, कोई अकली शुभ नहीं। भाइयों, इल्हाद यानी बेदीनी ईमान नहीं बल्कि ईमान से महरूमी है। मुल्हिद इसलिए मुल्हिद है कि उसने ईमान के दलायल को नहीं समझा, वो इसलिए मुल्हिद नहीं कि वो ईमान की नफी पर दलायल रखता है, इसलिए कि मुल्हिद के दिल में जो है वो अल्लाह पर ईमान का फुकदान है, न ये कि ईमान है कि कोई माबूद नहीं। इनकार और शक करने वाले का न किसी सही इल्म पर मदार है और न सरीह अक्ल पर, बल्कि वो इनकारी है कि उसने दलीलों को नहीं समझा, उसे उसकी कुदरत नहीं कि वो अपने एतिकाद की दलील दे सके। इसीलिए उनके बाज़ फलासफा ने कहा, कोई हकीकी मुल्हिद नहीं पाया जाता। भाइयों, मुल्हिद का ज़मीर राहत नहीं पाता क्योंकि वो फितरत के मुआफिक नहीं होता, उसका अंदरून मुतमईन नहीं होता इसलिए कि वो अक्ल के मुताबिक नहीं होता। उसने वाज़े चीज़ों पर दलील तलब की, वो उसकी मानिंद है जो ये चाहता है कि सूरज की रोशनी को दिए से रोशन करे। उसके नज़दीक कसौटियाँ उलझ गईं, चुनांचे वाज़े चीज़ों के सिलसिले में उसकी अक्ल भटक गई। वो मादूम वहम से चलता है और वह मोहूम आदम का लालच रखता है। इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह की बात पर गौर करो, बहुत से जरूरी उलूम फितरी हैं, जब दलील तलब करने वाला इन पर दलील तलब करे तो दलील छुप जाती है और वो शक में पड़ जाता है। मुसलमानों, दिल कमजोर हैं, शुभात उचक लेने वाले हैं, ख्वाहिशात गुमराह कुन हैं, शहवातों ख्वाहिशात शुभात का गुजरना आसान कर देते हैं। मालूम हुआ कि शहवातों ख्वाहिशात शुभात को आसानी से गुजारने वाली हैं। मुसलमानों, इल्हाद कल्बी शक और फिक्री इंतशार से बना हुआ है। तुम उन्हें कहते हुए देखोगे, हम शक से चलते हैं ताकि यकीन तक पहुँचे, ये वैसे ही है जैसे कोई कहे हम जहर पीते हैं ताकि उसके बाद दवा का तजर्बा करें। मुसलमानों, अकलों और फितरतों के लिए अल्लाह पाक का वजूद सूरज के जहूर और दिन की रोशनी से ज्यादा वाजे है, और जो अपनी अकलो फितरत में ऐसा न देखे उसे अपनी अकलो फितरत को मुत्तहम करना चाहिए। हर वो चीज जिसे तुम अपनी आँख से देखते हो, कान से सुनते हो और अक्ल से समझते हो, वो तुम्हारे लिए तुम्हारे रब के होने पर दलील है। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, क्या ये बगैर किसी पैदा करने वाले के खुद ब खुद पैदा हो गए हैं या ये खुद पैदा करने वाले हैं? अल्लाह को जानने का रास्ता जरूरी है, इसमें कोई शक नहीं। इसीलिए रसूलों ने अपनी कौमों से कहा, क्या आसमानों और जमीन को पैदा करने वाले हक ताला के बारे में तुम्हें शक है? सुभान अल्लाह, उस पर कैसे दलील तलब की जा सकती है जो खुद हर चीज पर दलील है? अल्लाह पर दलालत के लिए मखलूकात की सांसों की तादाद के बराबर रास्ता
रास्ते हैं, हर चीज में उसकी निशानी है जो इस बात पर दलालत करती है कि वो एक है। भाइयों, मुल्हिद ने अपने रब को छोड़ा और नेचर की इबादत की, अल्लाह की नाफरमानी की और इंसान की फरमाबरदारी की, शरीयत को छोड़ा और वहम की पैरवी की, दीनदारों पर इत्तेबा को मायूब जाना और वो खुद अहले इल्हाद के कहे से लटका रहा, दीन में दिल के मुखातब किए जाने को बुरा जाना और वो हैरान है कि उसके दिल को कौन मुखातब कर रहा है। उसने एतमाद का दावा किया जबकि बेचैनी उसके दिल में भरी हुई है, उसको यकीन का गुमान है जबकि हैरत उसके पूरे वजूद पर मुसल्लत है। मुसलमानों, दीन की जहालत किसी भी जगह और किसी भी जमाने में इल्हादो बिदीनी की नशोनुमा के लिए जरखेज मिट्टी है, और सही दीन जितना ज्यादा रासिक होगा गुमराही उतनी ज्यादा दूर होगी। भाइयों, हक को मानना न दलील की कुव्वत पर मुनहसिर है और न दलील के वाज़े होने पर, बल्कि वो तो हकीकत की तलब और उसके हिर्स में सिद्क व सच्चाई पर मुनहसिर है। इसीलिए हकायक की गुफ्तगु ऐसे शख्स से करना जो उसकी तलब में सच्चा न हो बेकार की मेहनत है। इन तमाम बातों के बाद ऐ मुनकिरो, शक करने वालों और मुल्हिदो, अगर तुम नाशुक्री करो तो याद रखो कि अल्लाह ताला सबसे बेनियाज है और वो अपने बंदों की नाशुक्री से खुश नहीं, और अगर तुम शुक्र करो तो वो उसे तुम्हारे लिए पसंद करेगा। और ये बात है कि जिसे अल्लाह ही नूर न दे तो उसके पास कोई रोशनी नहीं होती, और जिसको फितना में मुबतला करना अल्लाह को मंजूर हो तो आप उसके लिए खुदाई हिदायत में से किसी चीज के मुख्तार नहीं। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, क्या ये बगैर किसी पैदा करने वाले के खुद ब खुद पैदा हो गए हैं या खुद पैदा करने वाले हैं? क्या उन्होंने ही आसमानों और जमीन को पैदा किया है? बल्कि ये यकीन न करने वाले लोग हैं, क्या उनके पास तेरे रब के खजाने हैं या इन खजानों के ये दारोगा हैं, या क्या उनके पास कोई सीढ़ी है जिस पर चढ़कर सुनते हैं? अगर ऐसा है तो उनका सुनने वाला कोई रोशन दलील पेश करे। क्या अल्लाह की तो सबसे लड़कियां हैं और तुम्हारे हाँ लड़के हैं? क्या तू उनसे कोई उजरत तलब करता है कि उसके तावान से बोझल हो रहे हैं? क्या उनके पास इल्म गैब है जिसे ये लिख लेते हैं? क्या ये लोग कोई साजिश करना चाहते हैं? तो यकीन कर लें कि काफिर खुद ही अपनी साजिशों के शिकार हैं। क्या अल्लाह के सिवा उनका कोई माबूद है? हरगिज़ नहीं, अल्लाह ताला उनके शिर्क से पाक है। अल्लाह मुझे और आपको अपनी किताब के तरीके और अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से नफा पहुंचाए। मैं अपनी ये बात कहता हूँ और अपने लिए, आपके लिए और बाकी तमाम मुसलमानों के लिए हर गुनाह और खता से मगफरत तलब करता हूँ। तुम भी उससे मगफरत तलब करो, बिलाशुबा बड़ा बख्शने वाला और नहायत रहम करने वाला है। हर किस्म की तारीफ अल्लाह के लिए है, उसने अपनी वही से नफ्सों को जिंदा किया, अपनी आयतों से दिलों को शिफा बख्शी। मैं उस पाक जात की हमद बयान करता हूँ और उसका शुक्र बजा लाता हूँ, और मैं गवाही देता हूँ कि एक अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, उसी ने पैदा किया और उसी का हुक्म चलता है, हर दिन वो एक शान में है। और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अल्लाह के बंदा और उसके रसूल हैं। अल्लाह ने आपके जरिए अंधी आंखों को खोला तो वो देखने लगे, बहरे कानों को खोला तो वो सुनने लगे, और बंद दिलों को खोला तो वो समझने लगे, और अल्लाह की इताअत के लिए अक्ली कौली और अमली तौर पर राम हो गए, और उसकी खुशनूदी की हमराह हमवार राहों पर चलने लगे। दुरूद व सलाम और बरकतें नाजिल हों आप पर, आपके आलो असहाब पर, दुरुस्त तरीके से उनकी पैरवी करने वालों पर, और बहुत ज्यादा सलामती हो। अम्मा बाद, मुसलमानों, इंसान से बेहतर अल्लाह की कोई मखलूक नहीं। अल्लाह ने उसे जिंदा जानने वाला, कुदरत रखने वाला, बोलने वाला, सुनने वाला, देखने वाला और अक्ल वाला पैदा किया। जहाँ तक मुल्हिदों की बात है तो उन्होंने इंसान को रब्बानी तकरीम की इज्जत से निकाल कर हैवान के गढ़े तक और हैवान से भी बदतर दर्जे तक गिरा दिया, और उससे अक्ल की खासियत छीन ली कि इंसान अपनी अक्ल से ही शऊर और आजाद इरादा के साथ तमाम मखलूकात से बुलंद होता है। ये कोई जाहिरी जिबिल्ली खसलत नहीं। मुल्हिदों ने इंसान से अपने लिए कायनात को मुसख्खर करने की फजीलत छीन ली। मुल्हिदों के नजदीक एक इंसान खलिया से, फिर कीड़े से, और उससे भी कमतर किसी चीज से गिरा हुआ है। वो इंसान को सिर्फ कायनात का एक जर्रा समझते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान है, यकीनन हमने औलाद आदम को बड़ी इज्जत दी और उन्हें खुशकी और तरी की सवारियां दी और उन्हें पाकीजा चीजों की रोजियां दी और अपनी बहुत सी मखलूक पर उन्हें फजीलत अता की। और अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, और आसमान और जमीन के हर हर चीज को भी उसने अपनी तरफ से तुम्हारे लिए ताबे कर दिया है, जो गौर करें यकीनन उसमें बहुत सी निशानियां पालेंगे। अल्लाह तुम पर रहम करे, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और इन करीमाना आयतों पर गौर करो। आप जिसे चाहे हिदायत नहीं दे सकते, बल्कि अल्लाह ताला ही जिसे चाहे हिदायत देता है, हिदायत वालों से वही खूब आगाह है। आप कह दीजिए कि अपने मुसलमान होने का एहसान मुझ पर न रखो, बल्कि दरअसल अल्लाह का तुम पर एहसान है कि उसने तुम्हें ईमान की हिदायत दी। अगर तुम रास्तगो हो, अल्लाह ताला जिसकी रहबरी फरमाए वो राह रास्त पर है, और जिसे वो गुमराह कर दे नामुमकिन है कि आप उसका कोई कारसाज और रहनुमा पा सकें। उन्हें हिदायत पर लाखड़ा करना तेरे जिम्मे नहीं, बल्कि हिदायत अल्लाह ताला देता है जिसे चाहता है। अल्लाह जिसको चाहे बेराह कर दे और वो जिसको चाहे सीधी राह पर लगा दे। और अगर आपका रब चाहता तो रूए जमीन के सब लोग ईमान ले आते, तो क्या आप लोगों पर जबरदस्ती कर सकते हैं यहाँ तक कि वो मोमिन ही हो जाए? हालांकि किसी शख्स का ईमान अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर मुमकिन नहीं, और अल्लाह ताला बेअक्ल लोगों पर गंदगी डाल देता है। आप कह दीजिए, तुम गौर करो कि क्या क्या चीजें आसमानों में और जमीन में हैं, और जो लोग ईमान नहीं लाते
बातें उनको निशानियां और धमकियां कुछ फायदा नहीं पहुंचाती। ये बातें रही और दूदो सलाम भेजो, हदिया की हुई रहमत और तोहफा दी गई नेमत तुम अपने नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह पर के उसका हुक्म तुम्हारे रब ने अपने मुहकम तजील में दिया है, उसने करीमाना बात कही है और वो अपनी बात में सच्चा है। अल्लाह ताला उसके फरिश्ते इस नबी पर रहमत भेजते हैं, ऐ ईमान वाले तुम भी उन पर रहमत भेजो और खूब सलाम भी भेजते रहा करो। ऐ अल्लाह दुरूद व सलाम और बरकत नाजिल फरमा अपने बंदे और रसूल हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफा नबी मुस्तफा पर, आपकी तैयब व ताहिर आल पर, मोमिनों की माएँ उनकी बीवियों पर, और ऐ अल्लाह तू राजी हो जा उनके चारों हिदायत याफ्ता खुलफा अबू बकर उमर उस्मान और अली से और तमाम सहाबा से ताबीन से, और ता कयामत दुरुस्त तरीके से उनकी पैरवी करें उनसे और अपने अफ्व करम और एहसानो सखा से हमसे भी। ऐ अकरम अल मुकरमीन, ऐ अल्लाह इस्लाम और मुसलमानों को गलबा अता कर, ऐ अल्लाह इस्लाम और मुसलमानों को गलबा अता कर, ऐ अल्लाह इस्लाम और मुसलमानों को गलबा अता कर, शिर्क और मुशरिकिन को रुसवा कर, सरकशों मुल्हिदों और बकिया दीन व मिल्लत के तमाम दुश्मनों को नाकाम व नामुराद कर। ऐ अल्लाह हमें अपने वतन में अमन से नवाज, हमारे सरबराहों और हुक्मरानों की इस्लाह फरमा और हमारी सरबाही उन्हें बख्श जो तुझसे खौफ खाएं, तेरा तकवा इख्तियार करें और तेरी खुशनुदी की पैरवी करें। ऐ अल्लाह हमारे सरबराह और हुक्मरान को तू अपनी तौफीक तौफीक याब कर, तू अपनी ताअत से उन्हें मुअज्जज़ कर, उनके जरिए अपने कलमा को बुलंद कर, उन्हें इस्लाम और मुसलमानों के लिए बाइस नुसरत बना, उन्हें उनके वली हद उनके अखवान और अवान को उसकी तौफीक दे जो तेरी मर्जी और मंशा के मुताबिक हो, और उन्हें भलाई और तकवा की राह पर चला। ऐ अल्लाह मुसलमानों के हुक्मरानों को अपनी किताब और अपने नबी की सुन्नत के मुताबिक अमल करने की तौफीक दे, उन्हें अपने मोमिन बंदों के लिए रहमत बना और हक़ हिदायत पर उन्हें मुत्तहिद कर दे। ऐ रब्बुल आलमीन हिदायत दे मुसलमानों को और ऐसा समाज मुसलमानों का बना दे जिसमें अमर बिल मारूफ हो रहा हो। ऐ अल्लाह जो हमारे साथ और हमारी किताब के साथ हमारे दीन के साथ बुराई का इरादा करे, हमारे अमन के साथ बुराई का इरादा करे, ऐ अल्लाह तो उसको उसी में उलझा दे और उसकी साजिश को उसी पर लौटा दे। ऐ अल्लाह हम उनके शर से तेरी पनाह चाहते हैं और हम तुम्हें उनके मुकाबलों में रखते हैं। ऐ अल्लाह मस्जिद अक्सा को काबिजों और गासिबों से आज़ाद कर, ऐ अल्लाह उस घर की शान बुलंद कर, उसका मकाम ऊंचा कर, उसकी इमारत मजबूत कर, उसके सुतूनों को साबित कर। ऐ दुआओं को सुनने वाले, ऐ अल्लाह सरहदों पर तैनात हमारे सिपाहियों की मदद फरमा, ऐ अल्लाह उनकी राय दुरुस्त कर, उनके निशाने सही कर, उनकी कमर कस दे, उनके अजाय मजबूत कर, उनके पांव जमा दे, उनको दिल जमी अता कर। ऐ अल्लाह हमने अपने ऊपर जुल्म किया है और अगर तू हम पर रहम न करेगा तो हम नुकसान उठाने वालों में से रह जाएंगे। ऐ अल्लाह हमें दुनिया में भलाई दे, आखिरत में भलाई दे और जहन्नम के अजाब से बचा। सुभान रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।